हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कॉमर्स कक्षा बाय मनीष सर। आज हम कर रहे हैं बिजनेस स्टडीज ऑफ क्लास 12th। चैप्टर का नाम है नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट। मैंने आपको मैनेजमेंट के बारे में बताया था इससे पहले वाली वीडियो में, जिसमें मैंने आपको मैनेजमेंट का मीनिंग बताया था और कहा था मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग्स डन इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। आज हम उन्हीं दो पिलर्स की बात करने जा रहे हैं सर, व्हाट इज इफेक्टिवनेस एंड व्हाट इज एफिशिएंसी। जब हम बात करते हैं किसकी, इफेक्टिवनेस की, तो हमारा फोकस होता है टाइम पे, और जब हम बात करते हैं एफिशिएंसी की तो हमारा फोकस होता है गोल पे। व्हेन वी टॉक अबाउट इफेक्टिवनेस, आवर फोकस इज टाइम, एंड व्हेन वी टॉक अबाउट एफिशिएंसी, आवर फोकस इज कॉस्ट। नाउ हाउ टू लर्न। इफेक्टिवनेस में टी आ रहा है, टी स्टैंड्स फॉर टाइम, एंड एफिशिएंसी में सी आ रहा है, सी स्टैंड्स फॉर कॉस्ट। तो इफेक्टिवनेस में द फोकस इज टाइम एंड एफिशिएंसी द फोकस इज कॉस्ट। अब बात करते हैं इनके पॉइंट्स की। सर, व्हाट इज इफेक्टिवनेस? अचीविंग गोल्स ऑन टाइम, achieving goals on time. The focus is end result. The focus is end result, and it is concerned with doing the right task. सही काम को करना is called effectiveness. अब हम बात करते हैं एफिशिएंसी की। एफिशिएंसी में मैंने कहा था द फोकस इज ऑन कॉस्ट। हाँ जी, सो व्हाट इज एफिशिएंसी? डूइंग द टास्क करेक्टली, सही से करना, विद मिनिमम टाइम, और कम से कम टाइम में करना, विद मिनिमम टाइम, और करेक्टली करना इज कॉल्ड एफिशिएंसी। द फोकस इज कॉस्ट बेनिफिट, कि भाई कॉस्ट कम से कम आनी चाहिए, एंड इट इज कंसर्न्ड विद डूइंग द टास्क इन अ राइट वे। डूइंग द टास्क इन अ राइट वे। सो फिर से, व्हाट इज इफेक्टिवनेस? द फोकस इज टाइम, एंड इन एफिशिएंसी द फोकस इज कॉस्ट। End result, cost benefit, concerned with